Hi guys, my name is Anuj Jindal and today we are going to talk about another RBI Grade B Topper 2018. Now his life is very interesting and it's going to be very inspirational as well. And to start with, let me tell you that this guy, Rashmiranjan Sahoo, is from a non-IIT, non-IIM, non-economics, non-finance, non-medical, non-any high achievers background, as you can simplify it and say it. So this person who has risen on his own from the ashes, as I can prove it in a small amount of time, has actually proved that people who do not have any background of economics or finance or are not conventionally considered to be as smart as other people in our country can also clear RBI examination. So before going forward and starting with the interview, where he'll be talking about a lot of things with respect to phase one, phase two, and the interview, I want you to understand his entire life story and a combination of successes and failures that he has faced in life. So what I have done here is I have created an entire chart wherein we start with the failures of Rashmiranjan Sahoo and we move to and fro towards the successes and back to the failures. And believe me, it's going to be very inspirational and very realistic to you. So let me start with what he did as his educational background. He started with BTech in the year 2008 and he cleared it in the year 2012. He did not get or did not take any of the placements, and he decided to teach as a lecturer in a college as a temporary lecturer. So he taught for quite some time, and while teaching he decided to take some technical examinations like Indian Engineering Services, EIL, RITES, SAIL, and a lot of these examinations which are related with the technical engineering background. Now he did all these things while he was teaching at the same time in some college. So all these failures are also connected or going simultaneously along with his teaching job that he's going forward with. So this was the failure, number one failure that he faced in his life, or as you can say, after clearing his graduation, where while he was teaching, he also decided to take the IES examination, but he did not have the financial resources to come to Delhi and to take a lot of coachings related to these examinations. But he was smart enough, or he was determined enough, and therefore he went till the interview in the year 2018. After having failed in the year 2013 for engineering services, he decided to take a lot of other examinations as well, in which also he failed, and therefore this is also as, known as failure number two for Rashmiranjan Sahoo. Now at this point of time, while he was teaching and simultaneously taking these examinations, you can say out of desperation or out of a desire to explore, he decided to take some other non-technical examinations, and this was the time when he actually experienced his first success. In the year 2013 itself, he cleared IBPS. At the same time, he also cleared SSC ASO, that is Assistant Section Officer Examination. He was one of the top rankers in SSC examination, and he got placed in Delhi in the Cabinet Secretariat. Well, that was for a lot of us, in fact, for majority of us, that is the end of life, and we decide not to move forward and get into complacency. After getting through in the year 2013 in these examinations, he joined this particular post, worked in Delhi for quite some time, but then he felt that he needed something more. He was not satisfied with this. So while working, he decided to take Odisha PSC also. And in the year 2016, he cleared this examination. So this is the second success that he experienced after a long gap of 3 years. He decided to take this job in the year 2016 itself, but after a mere 6 months, he felt that this was not his cup of tea. He needed something else. And therefore, he decided to quit his job in the year 2016 and decided to prepare for RBI. Now, this deciding factor of leaving this well-coveted job of, as an officer in Odisha PSC, as a grade A officer, was based upon a lot of things. First of all, he went through the entire syllabus of RBI and decided whether he could actually write this examination, study for this examination, and clear this examination or not. And after having decided or having become sure about
his chances of success, he looked after people who could train him or who could guide him. That was when he stumbled upon my Facebook group. I had also started at the same time teaching students, and at that time I was the only one creating videos. So he decided to appear for some scholarship test, which I had announced at that point of time. And luckily he got a scholarship, 100% scholarship at that point of time. So that gave him a push. He decided to leave his job and go full time for his preparation of RBI examination. So this was the deciding factor. Now the failures start again. In 2016, he gave his RBI examination, failed. In 2017, he gave RBI, SBI and NABARD examinations, failed again. So this was the streak of failure number three. And at this point of time, you can only imagine, put yourself in that situation and think, you have been working as a grade A officer in a state government where you have a big bungalow, a big house, a lot of people looking after you, whether it's a Mali, whether it's a cook, all those facilities are available to you. And at the same time, you decide to leave that coveted job and you start facing these failures where you don't know where exactly are you going to land at the end of it all. So this was the, I can say, most difficult part of his life, of his streaks of failures and successes, because once you've already experienced success, facing failure becomes all the more difficult. So these were the 2 years where he started facing these failures, but he did not give up. He kept giving these examinations. And in the year 2017, he cleared IRDAI, started working in IRDAI, and simultaneously kept preparing for RBI. And due to his hard work, I can say that it's completely due to his hard work that in the year 2018, he has now finally cleared RBI. So this was the entire lifespan of Rashmiranjan Sahoo. He's not only proved that people or students from non-IIT, non-IIM, not from the affluent educational backgrounds as a lot of us are, can also clear this examination. So with this, I want to invite Rashmiranjan, and now we'll start with the strategy for phase one, phase two, and the interview. Hi guys, so today now I have Rashmiranjan with me, and he's going to talk about a detailed strategy, create a detailed strategy with you for phase one, phase two, and interview. I'm going to go out of the focus and he will be focusing entirely on the board and explain to you how he prepared every part of RBI examination. So the stage is yours, Rashmi. Thank you, sir. All the very best. Thank you, sir. Hello everyone, I am Rashmiranjan Sahoo. I have cleared RBI Grade B 2018 exam. To know my strategy, please watch this video. So, for phase one, I will start with quantitative aptitude at first. In quantitative aptitude, I have framed a formula, or you can say an acronym in my mind, which is AQ and D square. So what does this stand for? In AQ, in first A, I have remembered it as arithmetic. And second A is algebra. Then third A is approximation. So I will start with arithmetic. I will tell you what are there in arithmetic and how I prepared them. So in arithmetic, averages, then time, speed and distance, Poisson's distance, boats, time and work, percentages, partnership, profit and loss, probability. These are the questions normally asked in RBI exam. So coming to this second level, time, speed and distance. What I have written, these pipes and boats and time and work at the same level, because the concept in these four types of questions are somehow similar. If you can understand the concept of pipes and systems, then you can get to know the concepts of boats and streams. And the same is in the time and work. Then coming to percentage, the percentage and partnership, these topics are somehow related. So if you can understand the concept of one, you can easily solve the problem of the second one. And if you are having these types of questions, the chapter wise bifurcation in your mind, then it will be easy for you to complete the syllabus easily chapter wise and to revise it also. What people normally do, they randomly go into the subject, they randomly take up any mock test, and they do one question of average, one question of probability, one question of profit and loss. But what I did, I practiced quantitative aptitude chapter wise.
In arithmetic, these are the things I have to complete, these chapters, and all the types of questions, all the questions of different difficulty levels first, then I will go to the second chapter. In that way, what I did, I used to complete all the sub chapters, all the types of questions in a comprehensive manner. So if you keep all this in mind, you can take your preparation in a systematic manner. Coming to algebra, normally nowadays quadratic questions are asked, which are very easy to answer in a short time period. Even 5 questions can be answered in a short period of 1 minute only. So these are the things, and like averages, if you have already practiced these type of questions, then it will not take much time to you to complete the questions. So all these things, what I did, for me, actually I was a little bit sound in all these things from my school days. So it did not take much time for me to grasp the concept and to practice on it. So I did not follow any book. I normally followed the YouTube channels. In Google, I followed Bankers Adda. In YouTube, I followed Free Field to Learn. And also there are other channels like GradeUp, Affairs Cloud. Many channels are there. So for your time saving and to study in an innovative manner, you can go through internet. You can study there. And there are also many other Facebook groups in which you can discuss with your friends. But first thing is, frame in a particular manner, go systematically. And next I will be talking about what is N, what is the third A, and what is D square. So before going to approximation, the third A, main chahta hu aapko batana ke liye ki main ye formula, ye acronym kyun rakha hai maine, A Q N D square. Kyunki normally dekhiye, arithmetic and algebra, these are the basic things जिसको आप अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आप डीआई या डाटा सफिशिएंसी नहीं कर पाओगे. तो आपको पहले अरिथमेटिक, उसका फाउंडेशन बनाना है, अलजेब्रा उसको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, जो कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसमें आता है, एंड जो कि इजी भी है, वो जल्दी हो जाएगा. तो उसके बाद आप अप्रोक्सीमेशन पे आना है, जो कि नॉर्मली थोड़ा इजी रहता है. उसके बाद नंबर सीरीज, नंबर सीरीज एक प्रॉपर फॉर्मेट अगर आप कर लोगे, और वो बहुत कम टाइम भी लेता है, एक सिस्टमेटिक उसका अप्रोच आप समझ लोगे, तो नंबर सीरीज में आपको डिफिकल्टी नहीं होगा. उसके बाद आता है जो डिफिकल्ट पार्ट, जो नॉर्मली सभी को लगता है, कि डाटा इंटरप्रिटेशन एंड डाटा सफिशिएंसी. तो अगर आपका यहाँ तक पहले हो गया, देन द डी स्क्वायर पार्ट विल नॉट बी अ डिफिकल्ट हर्डल फॉर यू. सो इसीलिए मैंने ऐसा बनाया है. तो कमिंग टू थर्ड पार्ट, थर्ड ए, दैट इज अप्रोक्सीमेशन और सिंप्लीफिकेशन. इस टाइप के क्वेश्चन में क्या रहता है कि नॉर्मली आपको कुछ मल्टीपल डिवीजन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, ऐसे करके कुछ क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे विद नंबर्स. आपको बताना है कि उसका कंक्लूजन क्या होगा, आंसर क्या होगा. तो इस टाइप के क्वेश्चंस में नॉर्मली आपको बेनिफिट ये रहेगा, अगर आप नंबर्स के साथ यू कैन प्ले, ठीक है, यू कैन मेमोराइज द नंबर्स इजिली. एंड उसमें आता है कि अगर आपको स्क्वायर्स एंड क्यूब्स ऑफ नंबर्स अप टू 30 अगर आप मेमोराइज कर लेते हो, अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो, देन इट विल बी एन इजियर गेम फॉर यू. एंड एट द सेम टाइम इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, बहुत बहुत टाइम पे एलिमिनेशन काम देता है आपको. आप देख सकते हो कि अप्रोक्सीमेशन या सिंप्लीफिकेशन में ऑप्शन, चार ऑप्शन है, तो एक मैक्रो व्यू लेके आप देख सकते हो कि कौन सा ऑप्शन मे बी नियरर टू द आंसर एंड कौन सा ऑप्शन इज फार फ्रॉम द आंसर. तो उससे आप एलिमिनेट कर पाओगे एक दो ऑप्शन को. बाकी एक दो ऑप्शन आ जाएंगे जब तक आपको ईजी होगा अप्रोक्सीमेट आंसर बनाने में. सो ये दो चीज आप ध्यान में रखिएगा. सो नाउ कमिंग टू द एन पार्ट, दैट इज नंबर सीरीज. नॉर्मली नंबर सीरीज के क्वेश्चन जो आते हैं, तो वो आइदर मिसिंग नंबर सीरीज होता है या फिर इनकरेक्ट होता है. मिसिंग नंबर सीरीज में एक नंबर मिस होगा, आपको वहां पे लुकिंग एट द पैटर्न ऑफ द सीरीज आपको आंसर ढूंढना है. और इनकरेक्ट में क्या होगा, ऑलरेडी सारे नंबर्स होंगे और आपको फाइंड आउट करना है कि कौन सा रॉन्ग है, ठीक है. तो लेकिन इसका स्ट्रैटेजी जो है सेम ही है, इसका अप्रोच, इसका वे ऑफ सॉल्विंग इज सेम. तो इस पे नॉर्मली मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि नंबर सीरीज किस किस टाइप के हो सकते हैं. एक तो है लीनियर डिफरेंस, जो कि आप
एंड दिस इज द इजिएस्ट ऑफ द नंबर सीरीज. उसमें क्या होता है कि नॉर्मली नंबर्स के डिफरेंसेस होते हैं, तो आपको उनका डिफरेंस पता करना है, फिर आपको पैटर्न पता चल जाएगा. सेकेंडली, सेकेंड इज मल्टीप्लाइड डिफरेंस. मल्टीप्लाइड डिफरेंस मतलब आपको पता करना है कि अगर फर्स्ट नंबर के साथ कुछ मल्टीप्लाई होता है इंटू टू इंटू थ्री प्लस समथिंग, सो दैट द सेकेंड नंबर विल कम. फिर सेकेंड नंबर के साथ कुछ मल्टीप्लाई होता है द थर्ड नंबर विल कम. तो अगर आप दो तीन नंबर्स को देखोगे तो आपको एक पता चल जाएगा कि वेदर इट इज ए मल्टीप्लाइड डिफरेंस और नॉट. एंड और एक चीज मैं बताना चाहता हूँ बिफोर गोइंग टू डबल डिफरेंस, कि नंबर सीरीज में यू शुड ऑल्सो टेक ए मैक्रो अप्रोच. मतलब आपको फर्स्ट नंबर को देखना है और लास्ट नंबर को देखना है, तो उसी में से आपको पता चलेगा कि वेदर इट इज ए लीनियर डिफरेंस और मल्टीप्लाइड डिफरेंस. अगर आपको फर्स्ट नंबर इज 5 और 10 एंड सेकेंड एंड द लास्ट नंबर, नॉर्मली नंबर सीरीज में 5 टू 6 और 7 नंबर्स रहते हैं, तो अगर फर्स्ट नंबर इज 5 और 10 एंड द लास्ट नंबर इज 100 और 200, तो इट कैन बी ए लीनियर डिफरेंस और ए मल्टीप्लाइड डिफरेंस, नॉट द स्क्वायर डिफरेंस और क्यू डिफरेंस. ठीक है, स्क्वायर एंड क्यू डिफरेंस के बारे में बताने से पहले फिर मैं डबल डिफरेंस के बारे में बता रहा हूँ. इस पे क्या होता है, आपको पहले जितने नंबर दिया है उसका डिफरेंस पता करना है, उनका फिर नेक्स्ट डिफरेंस जो डिफरेंसेस आएंगे उन नंबर का डिफरेंसेस. ठीक है, तो वो आता है डबल डिफरेंस. उसका अगर एक पैटर्न आ जाता है देन यू गेट द आंसर. देन स्क्वायर और क्यू डिफरेंस, उस पे क्या होता है कि एक सेट फॉर्मेट जैसे कि 1q 2q 3q 4q वो आ जाता है नंबर्स के डिफरेंस में. ठीक है, तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन में भी आपको स्क्वायर एंड क्यूब्स याद रखना है अप टू 30, तो वो आपको यहाँ पे भी काम देगा. ठीक है, सो व्हेन यू लुक एट ए नंबर सीरीज, उसका स्टार्टिंग नंबर क्या है, उसका एंड नंबर क्या है, आपको पता चल जाएगा. जैसे कि मैंने बोला, अगर 5 है या 10 है और एंडिंग नंबर इज 100 और 200, तो आप सोच सकते हो कि लीनियर और मल्टीप्लाई डिफरेंस हो सकता है या फिर डबल डिफरेंस. लेकिन अगर आपने देखा कि फर्स्ट नंबर इज 5 और 10 एंड द लास्ट नंबर इज 4000 और 5000, then it can be a square difference or a cube difference. अगर आप इस approach से सॉल्व करोगे, प्रैक्टिस करोगे, तो आप देखना नंबर सीरीज बहुत ईजी लगेगा आपको. बहुत लोग क्या करते हैं, नंबर सीरीज छोड़ देते हैं लास्ट को, लेकिन इसमें आपको एक मिनट में 5 नंबर सीरीज यू कैन सॉल्व, बिकॉज उसमें एक ही नंबर फाइंड आउट करना होता है, पूरा सीरीज आपको दिया हुआ है. सो नाउ कमिंग टू द डी स्क्वायर पार्ट, विच इज डाटा इंटरप्रिटेशन एंड डाटा सफिशियंसी. सो डाटा इंटरप्रिटेशन आप सभी को पता है कि डिफरेंट टाइप्स आते हैं, जैसे कि टेबुलर डीआई हो गया, पाए चार्ट हो गया, या फिर बार ग्राफ हो गया. लेकिन इस पे लोग नॉर्मली घबरा जाते हैं कि डीआई को हम बाद में करेंगे. डाटा सफिशिएंसी में भी वही होता है. डाटा सफिशिएंसी में लोगों को डिफिकल्टी लगता है, क्योंकि उस पे क्या है, अरिथमेटिक के क्वेश्चन जैसे टाइम एंड वर्क हो गया, टाइम एंड स्पीड हो गया, एवरेज हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, बहुत सारे क्वेश्चन आपको डीआई के पैटर्न में दिखने मिलेंगे या फिर डाटा सफिशिएंसी के पैटर्न. तो ये उनके लिए प्रॉब्लम होता है जिन लोगों ने ये ए स्क्वायर ए क्यू पार्ट को ठीक से नहीं किया. इसीलिए मैंने इसको स्टार्टिंग में लिखा है, क्योंकि इसका इम्पैक्ट है डी स्क्वायर पे. क्योंकि अगर आप अरिथमेटिक अलजेब्रा एंड अप्रोक्सीमेशन ठीक से किया होगा, तो आपका डी आई पार्ट आपको कोई नहीं रोक सकता. इस पर आपको ओनली ये करना है कि जानना है कि डी आई का कनेक्शन विथ अरिथमेटिक पार्ट ये ए क्यू के साथ है. देन आपको सेम क्वेश्चन सेम अरिथमेटिक के क्वेश्चन आपको एक अलग फॉर्मेट में बस दिया गया है, या कभी कभी इसके साथ कैसलेट भी आता है. कैसलेट में क्या होता है, इन्हीं चीजों को आपको एक पैराग्राफ फॉर्मेट में दिया जाता है, जिसको कि आपको पहले एक टेबुलर फॉर्मेट तक लाना होता है, उसके बाद आपको सॉल्व करना होता है. तो ये जितने भी है दीज आर कनेक्टेड विथ अरिथमेटिक पार्ट. इन द सेम वे डाटा सफिशियंसी में क्या होता है, आपको टू लाइन्स विल बी गिवन, उसके साथ और एक स्टेटमेंट दिया होगा आपको कि मतलब एक क्वेश्चन दिया होगा, तो वेदर दैट क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड विद द यूज ऑफ द फर्स्ट लाइन, आइदर द फर्स्ट लाइन और द सेकंड लाइन, और कंबाइंडली यूजिंग द फर्स्ट एंड सेकंड लाइन, या फिर दोनों को लेके भी आप आंसर नहीं कर पाओगे, नाइदर टेकिंग 1 और 2. तो ऐसे आपको डाटा सफिशियंसी दिया जाता है कि वेदर दोज ऑप्शंस आर सफिशिएंट और नॉट. उस पे भी आपका अगर अरिथमेटिक पे होल्ड अच्छा होगा, देन यू कैन सॉल्व योर डाटा सफिशिएंसी इजीली. नॉर्मली जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको डीआई डाटा सफिशिएंसी अगर अच्छे से उनको अरिथमेटिक आता है, देन उनका डीआई या डाटा सफिशिएंसी में अच्छा मार्क आता है. लेकिन इसको आप अगर ठीक से नहीं करोगे, तो इस पे मार्क आप लूज करोगे, देन आपका कॉन्फिडेंस दिन ब दिन लूज होता जाएगा. इसके लिए हमने बोला है पहले कि ए क्यू एंड डी स्क्वायर, इसको
इस फॉर्मेट को फॉलो कीजिए, ठीक है, एंड सीरियसली रिलीजियसली इसको इंप्लीमेंट भी कीजिए। इसके बाद हम रीजनिंग के पार्ट देखते हैं। नाउ कमिंग टू द रीजनिंग, आई हैव फ्रेम्ड ए एक्रोनिम फॉर रीजनिंग, दैट इज DLI स्क्वायर CBSP। ये क्या है, पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि डी फॉर डायरेक्शन सेंस जो क्वेश्चन आते हैं, एल फॉर लॉजिकल रीजनिंग, आई स्क्वायर फॉर इनपुट आउटपुट एंड इनइक्वालिटी, सी फॉर कोडिंग डिकोडिंग, बी फॉर ब्लड रिलेशन, एस फॉर सिलोजिम एंड पी फॉर पजल, जिसमें कि शिटिंग अरेंजमेंट भी आता है। तो मैंने इसको क्यों ऐसे बनाया, मैंने जब प्रिपरेशन कर रहा था, क्योंकि DLI इज द, मैं दिल्ली में था पहले, तो DLI इज द एयरपोर्ट कोड नेम ऑफ दिल्ली, इसलिए DLI स्क्वायर। CBS इसलिए कि हम सब बैंकिंग का, जैसे कि RBI इज अ बैंकिंग रेगुलेटर, तो CBS इज कोर बैंकिंग सॉल्यूशन, देन हाइफन पी इज, वी कैन थिंक कि CBSP इज पी फॉर प्राइवेट, ठीक है। तो पहले मैं डी पे आता हूँ, इसमें से डी इज डायरेक्शन सेंस। डायरेक्शन सेंस में मैं बस ये बताना चाहता हूँ, किसी का प्रॉब्लम ये होता है कि यूनिवर्सल डायरेक्शन क्या है और अपने पोजीशन से डायरेक्शन क्या है, वो प्रॉब्लम होता है, जो कि वेरी इजी है। हम सभी को पता है कि वेस्ट ईस्ट नॉर्थ साउथ, ये नॉर्थ साउथ में तो किसी का प्रॉब्लम ज़्यादा होता नहीं, नॉर्मली वेस्ट ईस्ट में किसी का प्रॉब्लम होता है, जिसको कि मैंने ऐसे याद रखा है, वी में पहले W आता है, तो W विल बी एट द वेस्टर्न एंड, एंड ई राइट साइड में आता है। फिर कमिंग टू, मैंने जो बोला कि यूनिवर्सल डायरेक्शन एंड योर डायरेक्शन, देखिए ये तो यूनिवर्सल डायरेक्शन हो ही गया, लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछता है कभी कभी कि यहाँ पे एक बंदा है, खड़ा है, यहां से वो वेस्ट गया, वेस्ट जाने के बाद फ्रॉम हिज वेस्टर्न पोजिशन यहां से फिर अगर वेस्ट जाता है तो फिर उसका डायरेक्शन क्या होता है, अगर यहां से कोई वेस्ट जाता है तो उसके डायरेक्शन से, उसके विथ रिस्पेक्ट टू हिज रेफरेंस, वो फिर से वेस्ट जाएगा, मतलब नीचे जाएगा, मतलब वो अपना डायरेक्शन से वेस्ट जाएगा लेकिन यूनिवर्सल डायरेक्शन में वो साउथ जाएगा। तो ये दोनों डिफरेंस अगर आप क्वेश्चन में करते रहोगे और प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपका डायरेक्शन वाले प्रॉब्लम में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा, और ये डायरेक्शन वाला क्वेश्चन हर एग्जाम में एक आता ही है। सो ये डिफरेंस, यूनिवर्सल NSW इज दिस वन, योर NSW इज विथ रेफरेंस टू योर करेंट पोजिशन। तो अगर आप ऑलरेडी यहां से फर्स्ट पोजिशन से लेफ्ट गए हो, उसके बाद अगर लेफ्ट जाते हो, वेस्ट जाते हो, तो आप साउथ जा रहे हो, उसके बाद अगर आप ईस्ट जाते हो, देन आप नॉर्थ जाते हो, ठीक है, लाइक दिस इसको प्रैक्टिस कीजिए। देन कमिंग टू L, विच इज लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग में क्या होता है, नॉर्मली हमें दिस फोर टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आर आस्क्ड। इसमें क्या है, S इज स्टेटमेंट एंड अजम्पशन, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, देन स्टेटमेंट एंड इन्फरेंस एंड पैसेज एंड इन्फरेंस, एंड SW में स्ट्रेंथ एंड वीकनेस। इसमें क्या होता है, नॉर्मली एक स्टेटमेंट आपको दिया गया या फिर एक छोटा सा पैराग्राफ दिया गया, उसके बाद दूसरा एक स्टेटमेंट दिया जाएगा, उसको आपको पता करना है कि कौन सा स्टेटमेंट उन ऑप्शंस में इज द अजम्पशन फॉर द अबव स्टेटमेंट, या फिर इज द कंक्लूजन ऑफ द अबव स्टेटमेंट, या फिर इन्फरेंस ऑफ द अबव स्टेटमेंट, या फिर द सेकेंड क्वेश्चन या फिर ऑप्शन, विच वन स्ट्रेंथेंस द फर्स्ट स्टेटमेंट और वीकेंस द फर्स्ट स्टेटमेंट। तो इसमें बस मैं ये बोलना चाहता हूँ कि इस पर अगर आपका डेली लॉजिक, द डे टू डे टेनेंट्स आपको पता हो, तो इस पर ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगा। नॉर्मली लोग इस पर डर जाते हैं कि थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है, लेकिन आप इसको जब प्रैक्टिस करोगे, दिस इज द इजिएस्ट पार्ट ऑफ रीजनिंग। तो यहाँ पे जो है स्टेटमेंट इन्फरेंस में अभी क्या होता है, थोड़ा टू टू थ्री लाइन्स में एक छोटा पैसेज कर देना, एंड इन्फरेंस आ जाता है। सो ये इस पे ओनली आपका सोल्यूशन होगा थ्रू प्रैक्टिस, ओके। और एक चीज जो कि अजम्पशन एंड कंक्लूजन में नॉर्मली सभी का रहता है दिक्कत, तो मैं इसमें बताना चाहूंगा कि अजम्पशन इज समथिंग विच इज अ प्रीक्वल टू एन इवेंट, एंड कंक्लूजन इज समथिंग विच इज अ सीक्वल टू एन इवेंट। अगर आप इसको ध्यान में रखोगे तो इस पे आपको दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो अभी हम आते हैं आई स्क्वायर पे। आई स्क्वायर में देयर इज इनपुट आउटपुट एंड इनइक्वालिटी। इनपुट आउटपुट में आपके दो टाइप्स के क्वेश्चंस आते हैं, एक तो कॉम्बिनेशन ऑफ नंबर्स एंड वर्ड्स, सेकंड इज ए पिरामिड ऑफ नंबर्स ओनली। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको कुछ वर्ड एंड नंबर कॉम्बिनेशन होंगे, उसके नेक्स्ट स्टेप पे कुछ फंक्शंस होते रहेंगे, कुछ
नंबर्स चेंजेस होते रहेंगे और कुछ वर्ड्स चेंजेस होते रहेंगे, वो जो पैटर्न में होगा आपको एक और एग्जांपल दिया जाएगा और एक स्टेटमेंट, उसको आप सेम पैटर्न में आपको अप्लाई करना होगा. एंड कमिंग टू टाइप टू, दैट इज पिरामिड, इस पे क्या होगा, ये पूरा पिरामिड आपको दिया रहेगा नंबर्स का. इन ईच लेवल देयर आर सम फंक्शंस अप्लाइड ऑन दीज नंबर्स. तो एक दूसरा क्वेश्चन आपको मिलेगा जिसपे कि आपको फर्स्ट लाइन दिया जाएगा, या फिर आपको ऐसा हो सकता है कि सेकंड लाइन दिया जाएगा, उसके बाद आपको बोला जाएगा कि फाइनल वर्ड आपको, फाइनल बॉक्स का नंबर आपको निकालना है. सो दिस इज अबाउट इनपुट आउटपुट. कमिंग टू इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी में आपको नॉर्मली ऐसे रहेंगे नंबर्स, सॉरी नॉट नंबर्स, ऐसे आपको रहेंगे ए ग्रेटर देन बी ग्रेटर देन इक्वल टू सी, इस टाइप के रहेंगे. और आपको एक कंक्लूजन ड्रॉ करना होगा बिटवीन ए एंड सी, इस तरह के आपको और थोड़ा लेंथी क्वेश्चन भी हो सकता है. तो इसमें मैंने ये शॉर्टली लिखा है, इसमें बस यही बताने के लिए कि इस टाइप के क्वेश्चन में देयर इज अ शॉर्टकट दैट, जैसे ये हो गया ग्रेटर देन, ये हो गया ग्रेटर देन इक्वल, अगर ऐसा कंटिन्यूटी में है तो आपका सुपीरियरिटी रहेगा ग्रेटर देन का. मतलब फॉर एग्जाम्पल देयर इज फाइव, इफ ए इज फाइव देन बी ऑब्वियसली विल बी लेसर देन ए, इट इज फोर, एंड यहाँ पे सी will be 4 because sorry c can be 4 or can be 3 because b is greater than c. तो 4 से equal हो सकता है या फिर कम हो सकता है. तो लेकिन हम जब a and c में conclude करेंगे तो definitely आप देखिए c 4 या 3 या फिर और कम होगा, तो we can conclude that a greater than c. तो इस पे मैं बस यही shortcut बताना चाहता हूँ कि greater than and greater than equal to जब रहेगा तब superiority रहेगा greater than का. इन द सेम वे जब लेस देन और लेस देन इक्वल टू रहेगा उस पे सुपीरियरिटी रहेगा लेस देन का. और एक चीज, अगर इन कंटिन्यूटी आपका ऐसा एग्जांपल है ए ग्रेटर देन बी लेस देन सी, देन वी कैन नॉट कंक्लूड एनीथिंग अबाउट ए एंड सी. फॉर एग्जांपल ए इज 5 डेफिनेटली ए ग्रेटर देन बी, सो बी इज 4 फॉर एग्जांपल. देन सी कैन बी, एज सी इज ग्रेटर देन बी, सी कैन बी 5, सी कैन बी 6, सी कैन बी 10. So, हम यहां पे कोई भी कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर पाएंगे बिटवीन ए एंड सी, ए डेफिनेट कंक्लूजन कैन नॉट बी ड्रॉन. तो अब आते हैं हम सीबीएस के ऊपर. सीबीएस पर कोडिंग, बी फॉर ब्लड रिलेशन एंड एस फॉर सिलोजी. तो कोडिंग में क्या होता है, कोडिंग में दो टाइप के कोडिंग आते हैं, एक तो ओल्ड पैटर्न कोडिंग, दिस इज द ओल्ड पैटर्न कोडिंग एंड दिस इज द न्यू पैटर्न कोडिंग, इसको कुछ लोग चाइनीज कोडिंग भी बोलते हैं. इसमें क्या होता है नॉर्मली, जैसे कि एक ऐसे रैंडमली कुछ वर्ड्स कॉम्बिनेशन दे दिया, आप प्लीज ऑरेंज this represents if 8 5 9, then another statement is orange is green which represents 9 8 10, then aur kuch ek do sentences might be there. Uske baad aapko puchhenge ki what is the code of apple, what is the code of is, what is the code of green. theek hai, to yahan se hum dekhiye aap clearly this is the easiest coding recording. abhi ye thoda difficult laga hai the new coding. isme kya hai, aapko bas find out karna hai ki kaun sa word is common in two sentences. agar apple is orange and orange is green, isme dekhiye aap Orange and is, these two words are common. तो यहाँ से find out कीजिए कि कौन सा number common है. देखिए आपको मिल जाएगा 8 and 9, these two are common. ठीक है, तो आपको पता चल जाएगा is and orange का number. और sir third statement कुछ दिया होगा जिसमें कि आप differentiate कर पाओ कि 8 and 9 अलग अलग है, what is is, what is orange. ठीक है, this is the old pattern of coding. This is the new pattern of coding. इस पे क्या है देखिए, it was get well suffer. इसका आपको code दिया गया C5 D5 and F26. इसमें क्या होता है, मैं आपको बस एक ही फॉर्मेट बता रहा हूं, उसके उसी आधार पे देयर आर डिफरेंट अप्रोचेस टू सॉल्व दिस. ठीक है, डिफरेंट ट्रिक्स टू सॉल्व दिस. तो इसमें देखिए आप सोच सकते हो जैसे कि ये थ्री लेटर्स, ये थ्री लेटर वर्ड है, ये फोर लेटर वर्ड, ये सिक्स लेटर वर्ड है. तो आप जब भी इस टाइप के कोडिंग को करोगे, एक मैंने जैसे पहले भी बोला एक मैक्रो अप्रोच लोगे, ओवरऑली देखोगे क्या क्या दिया गया है. आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे देखिए सी डी एफ, ठीक है सी डी एफ कंटिन्यूसली थोड़ा है, पास पास है, लेकिन 5 5 26, 5 के साथ 26 थोड़ा डिस्टेंस में, तो कुछ रिलेशन आ रहे नहीं आ रहे, लेकिन सी डी एफ पास पास है. तो व्हाट कैन बी द ट्रिक, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीन वर्ड, तीन लेटर वर्ड, यहाँ पे फोर लेटर वर्ड, यहाँ पे सिक्स लेटर वर्ड, ये कुछ आ सकता है कि लेटेस्ट ऑफ द वर्ड कुछ आ सकता है. यहाँ पे देखिए 3 4, यहाँ पे 6. अब देखिए इन द लेटर ए बी सी, सी कहाँ आता है, थर्ड में आता है, डी इज फोर्थ,
एंड ई एफ एफ इज सिक्स्थ. सो यहां से आपको मिल गया सी डी एफ का क्या है ट्रिक, मतलब सी क्या है, डी क्या है, एफ क्या है. तो क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि और कुछ वर्ड्स दिए होंगे, उसको आपको इसी फॉर्मेट में बनाना है. ठीक है, देन हम आते हैं ये 5, 5 and 26 ये कहां से आए. ओवरऑल अगर हम ऐसे देखेंगे तो 26 तो कहीं अगर हम नंबर से जाएंगे सीरियल नंबर तो आ ही नहीं रहा है. ठीक है, और क्या देखेंगे हम नॉर्मली भावेल के साथ इस टाइप के क्वेश्चन दे प्ले विद भावेल्स. यहाँ पे एक भावेल है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे दो भावेल है, कुछ आ रहा है क्या कनेक्शन. देखिए आप कैसे अप्रोच जाओगे, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे फाइव है, सेम है. ठीक है, अगर फाइव फाइव सेम है मतलब यहाँ पे दो वर्ड्स में कुछ तो कनेक्शन होगा. और यहाँ पे सेम टाइम पे देखिए ई ई है, दोनों वर्ड्स में ई है, तो डायरेक्टली आप रिलेट कर सकोगे कि ई का सीरियल नंबर इन द अल्फाबेट इज अल्फाबेट सीरीज में क्या है, पांच है. तो आपको पता चल गया कि भावेल को ये रिप्रेजेंट करता है दिस नंबर. उसके बाद यहाँ पे दो भावेल है, लेकिन 26 अगर हम लिखेंगे इन द अल्फाबेट सीरीज वो तो जेड आ जाएगा, लेकिन जेड तो नहीं है. तो देखते हैं यू है, ई है, यू का सीरियल नंबर क्या है और ई का क्या है उसे देखते हैं. ई का तो ऑलरेडी पांच है, अगर पांच है बाकी 26 से पांच गया तो कितना 21 आ गया. यू का 21 है क्या, हाँ 21 है सीरियल नंबर ऑफ अल्फाबेट्स में. तो यहां पर हमें पता चला कि यू प्लस वन सॉरी यू प्लस ई इज 26. इसी आधार पर जो बाकी क्वेश्चन आपको बाकी स्टेटमेंट दिया होगा उसको आपको सॉल्व करना है. ठीक है, नाउ कमिंग टू ब्लड रिलेशन. ब्लड रिलेशन इज द इजीएस्ट थिंग इन द रीजनिंग पार्ट, लेकिन बहुत लोग क्या करते हैं छोड़ देते हैं. उनका प्रॉब्लम यह है कि वो प्रैक्टिस नहीं करते हैं, वो पहले सोचते हैं कि हम कर लेंगे लेकिन एग्जाम हॉल में बहुत थोड़ा डिफिकल्टी लेवल दे देता तो कर नहीं पाते. तो ब्लड रिलेशन में सबसे बड़ी चीज है कि आपको इंटरप्रिट कैसे करना है, और इंटरप्रिट करने के लिए आपको पहले रफ थोड़ा करना होगा. उस रफ करने के लिए मैं क्या करता हूं, अगर कोई मेल है ठीक है तो उसको पॉजिटिव साइन दे देता हूं या फिर एक बॉक्स कर देता हूं. अगर फीमेल है तो नेगेटिव साइन उसके ऊपर सपोज ए एंड बी दिया गया है ठीक है, उसके ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव ऐसा दे दिया. ठीक है, उसके बाद रिलेशन सिप का ट्री स्टार्ट किया है. ठीक है, और ब्लड रिलेशन में और ध्यान देना है कि थ्री टायर ऑफ रिलेशनशिप. एक तो फादर मदर का हो गया, उनके नीचे सन एंड डॉटर हो गया, उसके ऊपर क्या आ गया ग्रैंड पेरेंट्स. ठीक है, फिर तीसरा चीज में हम चलते हैं सिलॉक्स. सिलॉक्स में सिलॉक्स के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दो ट्रिक्स हैं. ठीक है, दो टाइप्स का अप्रोच, एक तो वेन डायग्राम जो कि ट्रेडिशनल अप्रोच है. ठीक है, इसको आप कर सकते हो, या फिर एक शॉर्ट ट्रिक भी उसका है, देयर आर डिफरेंट शॉर्ट ट्रिक्स एक्चुअली. तो ये चीज आप यूट्यूब पे चेक कर सकते हो, देयर आर मेनी चैनल्स विच प्रोवाइड शॉर्ट ट्रिक्स फॉर सिलॉक्स. हम शॉर्ट टाइम में इसको बता नहीं पाएंगे यहाँ पे, लेकिन आप एक बार में कर लोगे तो आपको सिलॉक बहुत ईजी लगेगा, ये शॉर्ट ट्रिक्स है. ठीक है, तो आपको सिलॉक के पांच क्वेश्चन आपको दो मिनट में हो जाएंगे. ठीक है, और एक चीज मैं कोडिंग और डिकोडिंग के बारे में बताना चाहूंगा कि आपको ए टू जेड पूरा याद रखना है, और जिसको याद नहीं आता वो क्या करेगा एग्जाम हॉल में ए टू जेड लिख देगा रफ में, उसके नीचे ए टू जेड लिख देगा 1 to 26 लिख देगा इस लेटर के नीचे. ठीक है, मैं उसको कैसे याद रखता था, ई ज्योति ऐसे करके. ठीक है, ई ज्योति ये क्या है 5, 10, 15, 20, 25. ठीक है, और ये अल्फाबेट सीरीज का ये जो कोड है आपको बहुत काम में आएगा. अगर आप ए टू जेड 1 to 26 याद नहीं रख पाते हो तो दिस विल बी हेल्पफुल टू यू. ठीक है, आई विल कम टू द पी पार्ट ऑफ द रीजनिंग जो कि पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट है. इसमें मैं आपको पहले बताऊंगा कि हाउ टू स्टार्ट दिस पजल. पजल में नॉर्मली बहुत लोग फंस जाते हैं, उनको लगता है कि पजल इज द मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट ऑफ द रीजनिंग, बट आपको पजल को एक्सेप्ट करके चलना है, क्योंकि पजल आप छोड़ोगे तो वो आप कर नहीं पाओगे रीजनिंग, और सारे एग्जाम्स में अभी 4-5 पजल तो आते ही हैं. तो इसमें आपको क्या करना है, आपको पता है कि पजल तो वेराइटीज के आते हैं, जो कि सर्कुलर हो गया, फिर आपके लीनियर नॉर्थ साउथ हो गए, रेक्टेंगुलर हो गया, स्क्वायर हो गया, आपको ये सारे पता है, या फिर कोई मंथ ईयर वाइज हो गया, फ्लोर वाइज हो गया. उस पर आपको स्टार्ट कहाँ से करना है, आपको स्टार्ट वहीं से करना है जहां पे आपको कुछ डेफिनाइट स्टेटमेंट दिया है, डेफिनेट पोजिशन आपको पता है. ठीक है, ये एक चीज है. दूसरा चीज, अगर डेफिनेट पॉइंट नहीं दिया है तो फिर क्या करेंगे, तो फिर जितने भी मेंबर्स होंगे ए बी सी डी ई एफ जितने भी होंगे, आप उसका पहले रफ बनाओगे प्रॉपरली, और ऐसे रफ बनाओगे कि आपको जैसे ई हो गया, ई को रिपीट ना करना पड़े. ई अगर एक एक जगह पे लिख रहे हो तो ई के साथ कनेक्टेड पॉइंट्स आप बना लो, तो आपको क्या होगा रफ अगर सही से बना रहे हो तो उसी हिसाब से जो ज्यादा रिपीट हो रहा है, जैसे ई ई के साथ ए रिलेटेड है, ई के साथ बी रिलेटेड है,
जो भी पॉइंट मैक्सिमम रिलेटेड होगा दूसरे मेंबर्स के साथ, उसको आप लो एक डेफिनेट पॉइंट की तरह अज्यूम करो और वहीं से आप स्टार्ट करो, ठीक है। एंड आप ये इसमें पजल में एक इंपॉर्टेंट चीज ये है, रीडिंग, ठीक है। आप अगर स्टार्टिंग से प्रॉपरली डेफिनेट रफ कर सको तो आपको दोबारा पढ़ना नहीं पड़ेगा। लोग क्या करते हैं, पजल इन्हें हरी वो पजल स्टार्ट कर लेते, उसका रफ करना स्टार्ट कर लेते, लेकिन वो भूल जाते हैं कि ये इस बंदे के राइट पे है या इस बंदे के लेफ्ट पे है, ठीक है। और एक पॉइंट भूल हो गया आपसे तो गलती हो जाएगी, पूरी पजल जाएगी, उसके लिए जो टाइम था 7-8 मिनट वो भी जाएगा और उसका इम्पैक्ट बाकी क्वेश्चन में पड़ेगा और आपके मेंटली आपको प्रेशर भी लगेगा। तो ये चीज आपको करनी है, डेफिनेट पॉइंट और मोर कनेक्टेड पॉइंट, वहीं से शुरू करना है। सेकंड थिंग, आपको ये नहीं करना है कि मैं सारे पजल करूंगा 4-5 सेट, क्योंकि कोई भी नहीं कर पाएगा, ठीक है। आपको उसमें आइडेंटिफाई करना होगा कि मेरे को कौन से 1 और 2 इजी पजल करना है, ठीक है। और उसको आपको देख के आपको कुछ तो पता चलेगा कि आपने प्रैक्टिस कौन सा पजल ज्यादा किया है, कौन सा पजल आपको कंफर्टेबल लगेगा। जैसे कि आपको पहले डिफरेंशिएट करना होगा, इसीलिए जैसे मुझे क्या लगता था, मुझे पजल में से जो मंथ वाइज पजल था, फ्लोर पजल था, वो मेरे को इजी लगता था, ठीक है। उसको स्ट्रक्चर्ड करना, उसको सही जगह पे बैठाना मुझे इजी लगता था, तो मैं वो वाला करता था। अगर मैं देखता था कि एक सर्कुलर अरेंजमेंट में ओनली इनवर्ड है या फिर ओनली आउटवर्ड है, मैं उसको स्टार्ट करता था। अगर इनवर्ड आउटवर्ड बोथ है तो मैं थोड़ा उसको बाद में बनाने के लिए रखता था। तो इस हिसाब से आप पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट को अप्रोच ले सकते हो, ठीक है। और एक चीज जो कि एक मैट्रिक्स पजल आता है, जैसे कि मतलब फ्लोर वाइज है लेकिन 3-4 वेरिएबल आ जाएंगे उस पर, ठीक है। मैं सोचता हूँ उस टाइप के पजल को आप लेट मतलब डिले करके अटेम्प्ट कीजिए सारे पजल हो जाने के बाद, क्योंकि कोई कोई पजल ऐसे दिया जाता है कि आप कर ना सको और आपका टाइम जाए, आपको फेलियर कराने के लिए वो दिया गया कि आप कर नहीं पाओ, ठीक है। तो अभी पजल में आपको चूज करना है कि कौन सा करना है, दैट इज फार मोर इम्पोर्टेंट देन कि आप कर सकोगे। सो आप पजल में आप रिस्क मत लो, पजल में आप चैलेंज मत करो अपने आप को, ठीक है। इस पे आपको एलिमिनेशन का वे निकालना पड़ेगा, कौन सा पजल यू कैन डू, यू हैव प्रैक्टिस्ड वेल, यू हैव कॉन्फिडेंट ऑन दैट, यू आर कंफर्टेबल इन दैट, ठीक है। सो आई थिंक दिस इज व्हाट आई नीड टू टेल टू यू अबाउट पजल। अब हम जीके पे आते हैं फॉर फेज 1। तो जनरल नॉलेज इन फेज 1, उस पे दीज आर द टॉपिक्स व्हिच आई फाइंड कि ये बार बार आते हैं एंड इसमें से 1-2 क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि जीके इज वेरी इंपॉर्टेंट। आज इसमें 80 क्वेश्चंस हैं एंड 80 क्वेश्चंस विल बी ए टर्निंग पॉइंट फॉर यू टू डिसाइड कि आपका सिलेक्शन होता है कि नहीं होता है, ठीक है। तो ज्यादा मार्क इसमें लाना है, बाकी सारे सेक्शंस को आपको टाइम भी नहीं होगा, जैसे कि क्वांट एंड रीजनिंग आपको ज्यादा टाइम नहीं होगा करने के लिए। बट जीके का सबसे बड़ा स्ट्रेंथ ये है कि आप 80 क्वेश्चन को 10 मिनट में कर पाओगे। आई डिड द सेम, मैंने 10 मिनट्स में 80 क्वेश्चन अटेंड किया था, क्योंकि इस पे अगर आपको पता है तो पता है, अगर नहीं पता है तो यू हैव टू स्किप, इस पे कुछ सोचने वाली बात नहीं है। सो इस पे आप अगर 80 क्वेश्चन 10 मिनट्स में कर पाओगे, बाकी सेक्शन के लिए आपको टाइम मिलेगा, एनर्जी मिलेगा, ठीक है, एंड आपका डिमोरलाइज नहीं हो गया, ठीक है। तो इसमें मैं ये चीज बताना चाहूंगा कि इस पे मेरा जो अप्रोच था दैट इज ए 3-2 अप्रोच, ठीक है। तो 3-2 अप्रोच क्या है, मैं क्या करता था, दिस द 3 इज 3 टाइम्स आई यूज टू स्टडी ए पर्टिकुलर मटेरियल, ए पर्टिकुलर सोर्स, देन आफ्टर दैट आई यूज टू गो टू ए सेकेंड सोर्स, ठीक है। सो 2 इज द सोर्सेस, ठीक है। सो 3 में मैं क्या करता था, 3-tier स्टडी में नॉर्मल मैं डेली जीके पढ़ता था, डेली जीके नॉर्मल फ्रॉम बैंकर्स अड्डा एंड जीके टूडे, ठीक है। तो उसको पढ़ने के बाद अगर डेली पढ़ते हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता, नॉर्मली लोग क्या करते हैं जीके में डेली पढ़ के वो 1-2 घंटा निकाले थे, नहीं, आपको 15-20 मिनट में भी आप डेली जीके अगर पढ़ते हो तो आपका कंप्लीट हो जाएगा बैंकर सट्टा और जीके टूडे और एनी अदर सोर्स, ठीक है। मैंने किया था उन दोनों से, लेकिन यू कैन स्टडी फ्रॉम एनी अदर सोर्स। उसके बाद क्या करता था, जब मंथ कंप्लीट हो जाता था, ठीक है, उसका मंथली PDF आता है, उसका मंथली हिंदू रिव्यू आता है, ठीक है, उसको मैं क्या करता था, फिर से पढ़ता था। तो मैंने जैसे कि मैंने डेली जीके पढ़ा है तो मंथली कंपाइलेशन को कंप्लीट करने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगता था, ठीक है। और उस पर मैं क्या करता था, उस पर मैं हाईलाइट कर लेता था, ठीक है। हाईलाइट करने से मुझे जब 3rd time में पढ़ता था तो मुझे इजीली मैं ग्रास्प करता था, ठीक है। तो 3rd time 2nd time में मैंने क्या किया, सॉरी 1st time को पहले आता हूँ, 1st time में मैंने अंडरस्टैंड किया, प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग। 2nd में मैंने आई रीइंफोर्स्ड माई अंडरस्टैंडिंग एंड 3rd time आई रिवाइज प्रॉपरली विथ मेमोराइज, ठीक है। ये मेरा 3-tier अप्रोच है।
फिर उसके बाद ही मैं जाता था सेकंड सोर्स को, ठीक है। तो आप भी इस तरह पहले एक पर्टिकुलर सोर्स से कंप्लीट कीजिए, उसके बाद ही आप सेकंड सोर्स को जाइए, ठीक है। एंड अभी मैं इंग्लिश का बताऊंगा माई स्ट्रैटेजी विथ फेज टू। अब हम इंग्लिश के बारे में बात करेंगे। मैं फेज वन इंग्लिश और फेज टू इंग्लिश दोनों को एक साथ ही प्रिपेयर किया था इन ए कंप्रेंसिव मैनर, इसलिए मैंने बोला कि फेज टू के साथ ही बताऊंगा। तो इंग्लिश में आपको पहले तो ये करना है कि आपको ग्रामर में स्ट्रांग होना है, ठीक है, जो कि आपको फेज वन में भी काम में आता है और फेज टू में भी आपको जब राइट लिखते हैं आप ऐसे या फिर फ्रेज उस पर भी काम में आता है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप ग्रामर में कहीं पे भी वीक हो तो इंग्लिश में आप आगे नहीं जा पाओगे। तो मेरा ये मानना है कि ग्रामर के लिए आप पहले दो चीज कर सकते हो। एक तो ये है कि स्कूल के ग्रामर बुक्स, ठीक है, उसके बाद ग्रामर का कुछ चेंज ही नहीं हुआ, उसको उठा के उसको प्रिपेयर कर सकते हो, या फिर ऑनलाइन में देर आर मेनी सोर्सेज, उसको आप रेफर कर सकते हो। तो इस पे पहले तो स्ट्रांग होना ही होना है। दूसरी चीज ये है कि मैं जो करता था, किसी भी न्यूज़पेपर से ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, उसके यानी इकोनॉमिक टॉपिक को उठाता था, ठीक है, जो कि नेशनल लेवल इम्पोर्टेंस का होता है, ठीक है। तो उसको लेके मैं क्या करता था, उसको पढ़ता था, समझता था, उसके बाद उसको कंडेंस करता था इन ए फ्रेशी फॉर्मेट, एंड मैं उसको कोई दूसरा टाइटल देता था, ठीक है, टाइटल ऑफ द फ्रेशी। तो उसके बाद मैं उसको मेरे दोस्तों को भेजता था जो मेरे साथ पढ़ते थे, एंड वो इवैल्यूएट करते थे मेरा फ्रेशी, और वही चीज वो लोग भी करते थे। तो इससे क्या होता था कि हमारा जो एरर है या फिर इम्प्रूवमेंट क्या जरूरत है वो भी पता चलता है, और एक टाइम में आप अपना प्रेशी बनाते हो, किसी दूसरे का प्रेशी उसका भी नॉलेज आपको होता है जो कि इकोनॉमिक न्यूज होता है, एंड वो चीज आपको फोडर पॉइंट फॉर एसे के रूप में काम में भी आता है। थर्ड थिंग इज उसके थ्रू आपको वोकैब भी इंप्रूव होता है, नए नए वर्ड्स आपको पता चलते हैं, ठीक है। एंड इसमें और एक चीज सबसे बड़ी बात है इंग्लिश के लिए, जिसमें कि आपको स्पीड रीडिंग करना है, ठीक है। आप कहीं पे भी काम कर लो इन ए रेगुलेटरी बॉडी लाइक RBI, IRDA, SEBI, एनीवेयर, आपको अगर स्पीड रीडिंग नहीं है तो आपको प्रॉब्लम होगा इन ए डे टू डे वर्क ऑफ योर्स, बिकॉज आपको बहुत सारे रिपोर्ट्स पढ़ने होंगे। तो उसके लिए अभी से यू शुड बी प्रिपेयर्ड कि आपको स्पीड रीडिंग करना है, और इससे क्या होगा, आपको रीजनिंग के जो पजल है वो भी आपको ईजी होगा। एंड कभी कभी इंग्लिश में भी आपको रीजनिंग का कुछ यूज करना होता है, लॉजिकल रीजनिंग जैसे हो गया, वो आपको इंग्लिश में यूज करना होता है इन प्रेशर राइटिंग एंड इन पैराग्राफ राइटिंग। तो इन ए कॉम्प्रिहेंसिव मैनर, इन ए सिनर्जेटिक मैनर आपको करना है। थर्ड थिंग जो मैं बताना चाह रहा हूँ ऐसे के लिए, हाँ, और एक चीज मैंने छोड़ दिया यहाँ पे, प्रेसी में आपको क्या करना है नॉर्मली कि आपको 1/3 वर्ड्स में बनाना है, ठीक है। अगर थोड़ा बहुत वर्ड्स एक्सीड भी कर गया, नो नीड टू वरी, ठीक है, लेकिन आपको उसको टाइटल देना है, एंड उस पर भी जैसे आपका प्रेसी का जो कंटेक्स्ट दिया गया है उसी को आपको सेम फ्लो में लेना है आपको, ठीक है। एंड इस पर अगर कुछ एग्जाम्पल्स दिया गया है, यू कैन एक्सक्लूड दैट, यू कैन रिमूव दैट। उसके अलावा आपको जो डेफिनेट स्टेटमेंट्स हैं उसको यूज करना है, कोई अगर किसी ने कुछ बोला हुआ है, ठीक है, मिस्टर एक्स हैज टोल्ड समथिंग, तो उसको आप एक्सक्लूड कर सकते हो। देन कमिंग टू एसे, एसे में सभी को प्रॉब्लम होता है कि एसे इज अ वेरी टफ टास्क, हमको एसे लिखना है, कैसे लिखेंगे, क्या लिखेंगे। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा कि एसे इज अब ओनली 250 और 300 वर्ड एट मैक्स। तो अगर 300 वर्ड में आपको बनाना है एसे, तो आप पहले वर्ड में टाइप करो कि 300 वर्ड कितने में आता है, आपको पता चलेगा कि एक पेज भी नहीं होता 300 वर्ड्स, ठीक है। आप जब वर्ड काउंटर देखोगे तो एक पेज के आप नहीं लिख पा रहे, आराम से लिख पाओगे, ठीक है। जब आप आरबीआई का प्रिपेयर कर रहे हो, ESI एंड FM पढ़ रहे हो, तो ऑलरेडी आपको करंट इश्यूज में ESI के बहुत सारे चीजें मिल जाएंगे। तो ESI में मैं पहले ये बोलूंगा कि अभी RBI इज आस्किंग मेनी थिंग्स फ्रॉम करंट इश्यूज, ठीक है। तो आप ऑलरेडी आपके पास फोल्डर पॉइंट्स होंगे, यहां से भी होंगे, ठीक है, और उसको आपको सिंपल लैंग्वेज में लिखना है इन ए कोहेरेंट वे। आपका फर्स्ट पारा एंड सेकेंड पारा में लिंक होना चाहिए, एंड यू कैन यूज वर्ड्स लाइक हाउएवर, देयरफॉर, नेवरथलेस, यू शुड यूज दीज वर्ड्स टू मेक ए प्रॉपर फ्लो, ठीक है। और ऐसे में भी एक चीज और है कि ग्रामेटिकल एरर, ये जो चीज है इसको मत करें। अगर इसको करेंगे तो पहले आपका जो मेरा मानना है और जो कि मैंने दूसरों से भी सुना हुआ है जो ऑलरेडी RBI में सिलेक्ट हुए हैं, कि पहले आपका नेगेटिव मार्किंग होता है ऐसे में। अगर आप मिस्टेक कर रहे हो, अगर पंक्चुएशन में भी आपका कोई गलत होता है, तो पहले वो नेगेटिव होता है, उसके बाद ही आपका इवैल्यूएट होता है, ठीक है। तो इस चीज को आप ध्यान में रखिए। एंड इस पे और एक बड़ी बात है कि टाइपिंग स्पीड, ठीक है, जैसे कि आई एम ए वर्किंग कैंडिडेट, तो मेरा टाइपिंग स्पीड इज साउंड, ठीक है। तो आपको अगर आप घर बैठ रहे हो तो आप इसको जो भी ऐसे ट्राई कर रहे हो, आप
सिस्टम में टाइप करो और किसी भी बंदे को आप दिखाओ कि मैंने ये ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है, आप ऐसे को इवैल्यूएट करवाओ कितना आपका मार्किंग आ रहा है। और ऐसा नहीं कि आपको हेवी वर्ड्स ही लिखना है, आपको सिंपल वर्ड्स लिखना है, ठीक है। तो अभी आते हैं आरसी पे, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में आपको क्या करना होगा, मैंने पहले भी जो बताया है कि आपको रीडिंग स्पीड बढ़ाना है विद प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। तो इस पे क्या होगा, आप कम टाइम पे आरसी को कर पाओगे। एंड मैं बार बार बोल रहा हूँ कि डबल रीडिंग मत कीजिए, उस पे टाइम जाता है और आपको मतलब कुछ रिटर्न नहीं मिलता। डबल रीडिंग से आपको फिर कन्फ्यूजन होगा, ठीक है, आप जल्दी जल्दी में डबल रीडिंग करोगे तो आप समझ ही नहीं पाओगे। तो अभी से प्रैक्टिस कीजिए, जो एग्जाम में नहीं होगा अभी से प्रैक्टिस कीजिए, टाइम देख के स्टॉप वॉच लगा के कि मैं आरसी करूंगा स्पीड रीडिंग से, ठीक है। और इस पे एक चीज मैं बताऊंगा कि पूरा कॉपी पेस्ट मत कीजिए, न्यू वर्ड्स कुछ डालिए विद द सेम थीम, थीम को चेंज मत कीजिए, मीनिंग को चेंज मत कीजिए, ठीक है। आरसी में जो दिया है उसी को ही कन्वे कीजिए, एक्स्ट्रा हमारा जो कॉमन सेंस है उसको मत लगाइए। एंड दूसरा चीज यहाँ पे यह है कि यहाँ पे ऐसा नहीं कि 5-10 लाइन लिखना है, उस पे 5 मार्क है ईच आरसी क्वेश्चन में, लेकिन आपको दो ही लाइन लिखना है, ठीक है। दो लाइन लिख के आप आराम से 5 मार्क मिल जाएगा आपको। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो कि ये तीनों में है, पूरा इंग्लिश में है, ये है कि आपको आउटपुट टू इनपुट रेशियो यहाँ पे बहुत है। आप कम टाइम दोगे इंग्लिश को, लेकिन आपका इंग्लिश बहुत इंप्रूव हो जाएगा, बहुत मार्क आपको मिलेगा। इंग्लिश कैन मेक और ब्रेक योर एग्जाम, ठीक है। आपको सिलेक्शन में आप ESI पढ़ लो जितना पढ़ लो, FM जितना पढ़ लो, लेकिन यू कैन नॉट से कि इसी से आएगा, इसी चैप्टर से आएगा। लेकिन मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ, अगर आप इंग्लिश को एक बार कर लोगे इसी टाइप से इन स्ट्रक्चर्ड हुए, तो आप कभी आपका 70 से तो कम मार्क नहीं आएगा। एफर्ट रिवॉर्ड रेशियो आपको यहाँ पे बहुत अच्छा है, और इंग्लिश को नेग्लेक्ट मत कीजिए, बार बार मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरा जो मार्क है, मेरा हर टाइम इंग्लिश को मैंने बहुत कम टाइम देख के भी मेरा बहुत अच्छा मार्क आया है। So, improve your grammars. अभी हम आते हैं phase 2 ESI पे। तो phase 2 ESI में दो पार्ट नॉर्मली होते हैं, एक तो स्टैटिक पार्ट हो गया, एक करंट अफेयर्स हो गया। इस बार क्या हुआ था, द करंट इशूज एंड द स्टैटिक पार्ट वेर इन द रेशियो ऑफ 70:30, 31 क्वेश्चन वर देयर फ्रॉम स्टैटिक पार्ट। सो यू हैव टू गिव फोकस ऑन स्टैटिक पार्ट ऑल्सो। तो मैंने क्या किया था, मैंने स्टार्टिंग किया मृणाल के वीडियो से। मैंने कभी ESI के लिए कोई बुक नहीं फॉलो किया, ना तो रमेश सिंह, ना तो संजय वर्मा, नथिंग। तो जितना स्टैटिक जानना था मुझे, जितना समझना था, वो मृणाल से मुझे मिल गया। उसके बाद जो रेगुलर करंट इश्यूज रिलेवेंट टू RBI, वो मुझे अनुज जिंदल सर के वीडियो से मुझे मिल गया। इसके स्टैटिक एंड करंट इश्यूज ऑफ ESI बोथ के लिए मुझे मेनली इन सोर्सेस ने मुझे हेल्प किया, ठीक है। उसके बाद मैं और एक चीज करता था, DT न्यूज फॉलो करता था, जिसमें कि नॉर्मली जो करंट स्कीम्स उसके डिटेल्स बताए जाते हैं इन टर्म्स ऑफ वीडियोस। तो DT न्यूज में फॉलो करता था, इसमें इकोनॉमी टूडे आता था, हाफ एन आवर और 45 मिनट का, या फिर 1 आवर का शायद, इकोनॉमी टूडे। आई यूज टू फॉलो दिस। इसमें क्या होता था कि एक्सपर्ट्स आते थे, किसी इशू पे IBC हो गया, या फिर आपका GST हो गया, या फिर डिमोनिटाइजेशन हो गया, उस पर एक्सपर्ट्स व्यू मिलता था यहाँ पे DD न्यूज पे, अनबायस्ड एक्सपर्ट व्यू। उसके बाद कभी कभी मैंने अर्थपेडिया, देर आर सोर्सेज लाइक विकासपेडिया, indianeconomy.net, मैंने कभी कभी फॉलो किया हुआ है, बट दीज टू मैंने एग्जॉस्टिवली नहीं देखा। ऐसे कुछ कुछ जरूरत है तो मैं गूगल कर रहा हूँ, तो इन वेबसाइट से आता था उसका मीनिंग, तो मुझे मिल जाता था। बाकी बहुत सारे लोगों को ये मिथ रहता है कि योजना कुरुक्षेत्र करना ही करना है, लेकिन मुझे जो लगा है कि दिस आर नॉट दैट मच यूजफुल फॉर ESI, क्योंकि इसमें जो है योजना एंड कुरुक्षेत्र, इस पर आपको इंग्लिश के लिए फोड़ोपड़ मिल जाएगी। डेफिनेटली स्कीम्स भी इसमें बताए जाते हैं, लेकिन इसमें जितना कॉन्टेंट है उस सब कॉन्टेंट को पूरा पढ़ना जरूरत नहीं है। इसको पढ़ लो आप, इंग्लिश के लिए आपको पॉइंट मिल जाएंगे, लेकिन इसका जो थीम है, जो समरी है, वो आपको ऑलरेडी मिल रहा है यहाँ से, ऑलरेडी यू आर गेटिंग दिस। एंड देर आर अदर सोर्सेज ऑल्सो, यूट्यूब पे है, गूगल पे, यू कैन ऑल्सो फॉलो दैट। एंड अनदर थिंग इज फेज वन के जो करंट अफेयर्स, फेज वन के मैंने भी दो तीन सोर्सेज से किया था, मैंने आपको बताया हुआ है ऑलरेडी, बैंकर्स अड्डा, GK Today एंड FS Cloud, ऐसे कुछ कुछ सोर्सेज है, एंड ओली बोर्ड के कुछ मॉक्स दिए थे। ओली बोर्ड के मॉक्स मुझे फेज वन के लिए अच्छा लगा, फेज टू के ESI के लिए भी अच्छा था, फेज वन के GK पार्ट ओनली ओली बोर्ड का था अच्छा। बाकी इसमें क्या है, नॉर्मली लोग फेज वन के लिए जो GK पढ़ते हैं उसको फिर बाद में भूल जाते हैं, लेकिन उनको अगर सेम GK आप रिवाइज करते रहोगे तो उसमें से आपको बहुत सारे वन मार्कर आपको मिल जाएंगे,
ठीक है। तो ESI में मुझे ये लगता है आपको स्टैटिक पार्ट को ध्यान देते हुए, आपको करंट अफेयर्स को ध्यान देते हुए, आपको एक कंप्रेहेंसिव वे में अगर आप चाहते हो तो बिफोर फेज वन आप ओनली फॉर फेज वन करंट अफेयर के लिए ना पढ़ के आप इधर से अगर भी सोर्स को फॉलो करो तो आपको कंप्रेहेंसिवली आपको ESI फेज टू के लिए एंड फेज वन का जो GR है उसके लिए भी हो जाता है। उससे क्या होगा, आपका फेज वन का मार्क बढ़ेगा आपका, ठीक है। आप अगर फेज टू के ESI के लिए भी साइमल्टेनियसली प्रिपेयर करते हो। मेरे केस में क्या हुआ था, मैंने जब 2018 का एग्जाम दिया तो मेरे पास ओनली 45 डेज थे, जैसे कि आई एम ए वर्किंग कैंडिडेट, तो मेरे ज्वाइनिंग के बाद थोड़ा मेरा टाइम एक्स्ट्रा मैं स्पेंड करना लगा दोस्तों के साथ, जब तक नोटिफिकेशन नहीं आया था। मुझे याद है July 3 को नोटिफिकेशन आया और मैं July 8 से ही थोड़ा सीरियस हुआ, उसके बाद अगस्त में एग्जाम था। तो लेकिन अगर आप कंटिन्यूअसली डेली जीके पढ़ते हो तो आपको दिक्कत नहीं होगा जल्दी जल्दी कवर करने में। तो मेरा ये मानना है कि फेज वन एंड फेज टू GA दोनों को आप साथ में लेके चलो ताकि आपका ESI का मार्क बढ़ सके। एंड और एक चीज है, ये जो स्कीम्स है, ठीक है, स्कीम्स में जैसे कि इस साल कोई स्कीम हुआ, ठीक है, जैसे कि आयुष्मान भारत हो गया या फिर क्रॉप प्रोटेक्शन स्कीम हो गया, उसके प्रीवियस स्कीम्स क्या क्या हुए थे, ठीक है। और ऐसा नहीं कि आयुष्मान भारत अभी आया उसके उससे पहले कोई हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम नहीं था, ऐसा नहीं है। क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम जो फसल बीमा योजना PMFBY वो अभी आया, इसका मतलब ये नहीं कि आप ये ना सोचो कि पहले कुछ क्रॉप प्रोटेक्शन स्कीम था ही नहीं, पहले भी था, उसका ये रिफाइनमेंट है, उसका मॉडिफिकेशन है, उसपे कुछ फीचर्स ऐड हुए हैं, कुछ फीचर्स डिलीट हुए हैं, तो आपको वो सब देखना होगा कि प्रीवियसली क्या थे। ऐसे भी आते हैं 1985 का कोई स्कीम था वो भी आता है, 1975 का कोई स्कीम है वो भी आता है। तो आपको क्या करना है, स्कीम में क्या सारे स्कीम देखना है, नहीं, आपको जो जो स्कीम लगता है कि आज के डेट पे भी रिलेवेंट है, जैसे इंश्योरेंस के हो गया, जैसे हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर का हो गया कुछ, जैसे चाइल्ड न्यूट्रिशन मोर्टेलिटी उस पर कुछ अगर आ रहा है, तो जस्ट आई गेव यू सम एग्जांपल, तो उसको आप प्रीवियस भी जाना है, प्रीवियस कौन कौन सा स्कीम्स का नेम थे। सो दिस इज अबाउट ESI एंड ESI में आप कभी मत सोचना कि ये डिफिकल्टी लेवल ज्यादा है तो मुझे ज्यादा डिटेल में हर जगह जाना पड़ेगा, अगर डिफिकल्ट लेवल ज्यादा है तो हर किसी के लिए ज्यादा है, ठीक है। अब हम आते हैं फाइनेंस एंड मैनेजमेंट पर। फाइनेंस एंड मैनेजमेंट में ये सब्जेक्ट मेरे लिए पूरा पूरी न्यू था, इसलिए मेरे को इसमें ज्यादा प्रॉब्लम हुआ, लेकिन ड्यू टू द हेल्प ऑफ अनुज जिंदल सर, जो कि फाइनेंस एंड मैनेजमेंट में मेरा फाउंडेशन था फ्रॉम अनुज जिंदल सर इन 2016, जब मैंने मेरा जॉब छोड़ना चाहा एंड आई वांटेड टू प्रिपेयर फॉर RBI, एट दैट टाइम देर वॉज ए स्कॉलरशिप टेस्ट इन फेसबुक ग्रुप ऑफ अनुज जिंदल सर, सो आई वॉज फॉर्चुनेटली अमॉन्ग द टॉप स्कोरर ऑफ दैट टेस्ट। सो उसमें मुझे अनुज जिंदल सर ने वो फ्री में दिया था 100% स्कॉलरशिप में, तो उस टाइम पे फाइनेंस एंड मैनेजमेंट पे ओनली अनुज जिंदल सर का ही वीडियो था, बाकी कोई भी ऑनलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट ऑन वीडियो नहीं दिया करते थे उस टाइम पे 2016 में। तो मेरे को बाकी सोर्सेज भी मैंने लिया था, मेरे पास भी था फ्रॉम अदर फ्रेंड्स, बट मुझे रीडिंग इतना जल्दी जल्दी न्यू थिंग्स फाइनेंस एंड मैनेजमेंट करने में थोड़ा डिफिकल्ट हुआ, तो उस टाइम पे अनुज जिंदल सर का वीडियो वॉज वेरी हेल्पफुल टू मी, जो कि मेरा फाउंडेशन था, ठीक है। उसके बाद RBI वेबसाइट मैं ज्यादा देख नहीं पाया, ड्यू टू आई वॉज ए वर्किंग कैंडिडेट, सो मैं इतना देख नहीं पाया, लेकिन आपको मेरा सजेशन है कि RBI के जो फैक्ट्स है आप उसको देखिए, ठीक है। उस पर क्या होगा, आपको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे सारे इन्स एंड आउट्स आपको सब पता चल जाएगा। एंड इस साल क्या हुआ था FM में, करंट इश्यूज एंड स्टैटिक फाइनेंस एंड स्टैटिक मैनेजमेंट, उसका रेशियो था 30:70, करंट इश्यूज का 30% वेटेज था, जो कि लोगों ने शायद लोग ध्यान नहीं देते, लेकिन करंट इश्यूज का इंपोर्टेंस था 30% वेटेज। लाइक IBC इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, उस पर 3-4 क्वेश्चंस थे, 2 मार्कर के थे, कुछ 1 मार्कर के थे, तो करंट इश्यूज ऑफ फाइनेंस ऑल्सो आपको देखना है, वो जो कि आपको इंटरव्यू में भी काम में आएगा। बाकी फ्रॉम 70 क्वेश्चन 70% FM से ज्यादा आया था मैनेजमेंट से। RBI इज shifting its focus in phase in F&M in finance and management more to management than finance. इसमें पहले क्या होता था कि न्यूमेरिकल 4-5 आते थे, लेकिन इस साल में क्या हुआ, ओनली 1 न्यूमेरिकल वॉज देयर। तो आप सोच सकते हो कि जैसे कि कैलकुलेटर वॉज प्रीवियसली अलाउड, अभी कैलकुलेटर अलाउड नहीं है एंड दे आर शिफ्टिंग टू
शिफ्टिंग द फोकस टू मैनेजमेंट. तो आप मैनेजमेंट को डेफिनेटली आप फोकस में लाइए, ठीक है, ज्यादा पढ़िए मैनेजमेंट को. आप अभी से कंप्लीट कीजिए, क्योंकि मैनेजमेंट में आपको दो तीन बार रिवाइज करना पड़ेगा. जैसा मेरा जीए का पार्ट, जीए फेज वन का मैंने बोला था कि 3-tier स्ट्रक्चर में लेता था, पहले अंडरस्टैंडिंग, देन रीइंफोर्समेंट, देन अगेन मेमोराइजिंग. उसी तरह से आपको मैनेजमेंट में करना होगा, क्योंकि मैनेजमेंट के डिफरेंट थ्योरीज हैं जो कि आपको डिफिकल्ट होगा एक बार में याद रखने को. तो मैनेजमेंट के लिए मैंने एसपी रॉबिन्स बुक देखा था, बट ऑलरेडी एसपी रॉबिन्स में जो जो चीजें हैं वो ऑलरेडी अनुज जिंदल सर के कोर्स में ऑलरेडी है. कमिंग टू फाइनेंस न्यूमेरिकल, मैंने पीसी चंद्रा का कुछ फ्यू पेजेस देखा था, प्रैक्टिस किया था, लेकिन फिर भी वही चीज है कि अनुज जिंदल कोर्स में ऑलरेडी है. और फाइनेंस के पार्ट में जो अनुज जिंदल सर के कौन सा टॉपिक सबसे अच्छा है, मुझे लगा रेशियोज, ठीक है, रेशियो एंड डेरिवेटिव, ये दो टॉपिक्स सबसे अच्छे हैं मुझे जो लगा. बाकी जैसे कि आप देख सकते हो मेरा फाइनेंस एंड मैनेजमेंट में 80 मार्क्स है. सो इस साल मुझे लगा कंपैरेटिवली थोड़ा इजी था कंपेयर टू प्रीवियस ईयर. तो सारे लोगों का, जितने भी लोग सिलेक्ट हुए हैं, सभी के अराउंड 70-80 मार्क्स है. तो मुझे एक्सपेक्टेशन था 75 के अराउंड, लेकिन मुझे 5 मार्क मेरे एक्सपेक्टेशन से ज्यादा आया है. तो आप इसका एक रीजन ये है कि मैनेजमेंट का फोकस ज्यादा था, ठीक है. सो न्यूमेरिकल के लिए आप वरीड नहीं होइए, और आपको जैसे लगे कि आप एफएम बैकग्राउंड से नहीं है, फाइनेंस बैकग्राउंड से नहीं है, तो ऐसा मत सोचिए. आप आराम से एफएम को क्लियर कर सकते हो, अभी से प्रिपरेशन आप शुरू कर लीजिए. एंड इतना ही मेरा आज तक अभी कहना था. बाकी आपको मैं ये बताऊंगा कि कल को हो सके कि नेक्स्ट ईयर मेरे जगह आप लोग हों, आपके जूनियर्स को, आपके जो नेक्स्ट कैंडिडेट्स हो उनको शायद आप गाइड कर सकते हो इस जगह पे, इस प्लेटफॉर्म में. और तो आप सभी को ऑल द बेस्ट मेरे तरफ से, अच्छे से प्रिपेयर कीजिए. एंड जैसे अनुज जिंदल सर ने स्टार्टिंग में बताया कि आई हैड गॉन थ्रू मेनी डिफिकल्ट फेजेस इन माय लाइफ, तो ये सभी के साथ होता है. आप में से बहुत लोग होंगे जो कि ऑलरेडी बहुत ट्रांजिशन करते होंगे बिटवीन डिफरेंट जॉब्स, और बहुत सारे प्रेशर होंगे आपके ऊपर. तो नहीं, मैं ये बोलना चाहूंगा कि इफ योर टारगेट इज अचीवेबल, तो आप पहले अपना खुद इवैल्यूएट कीजिए अपने आप को, उसके बाद इफ यू आर कैपेबल देन आप आगे जाइए, आप प्रिपेयर कीजिए, आप डिमोरलाइज मत हुईए. आप एक बार, दो बार, तीन बार ट्राई कीजिए. ये मेरा थर्ड अटेम्प्ट था, पहला अटेम्प्ट में मेरा फेज वन ही नहीं हुआ, तो मैं अगर डर के वहां पे बैठ जाता तो मेरा शायद आज मैं यहां पे नहीं होता. फिर सेकेंड अटेम्प्ट में फेज टू नहीं हुआ, तो आई वॉज नॉट डिमोरलाइज, मैं कंटिन्यूटी रखा. सो मैं ये बोलना चाहता हूँ कि कंसिस्टेंट रहिए आप, डिटरमाइंड रहिए, एंड एट द सेम टाइम आप एक बैकअप भी रखिए. एंड आरबीआई ग्रेड बी इज अ वेरी गुड जॉब. आरबीआई ग्रेड बी आज के टाइम पे इंडिया का वन ऑफ द बेस्ट जॉब. इवन मेनी सर्विसेज ऑफ यूपीएससी आर ऑल्सो नॉट कंपेयर्ड विथ दिस जॉब. और इस जॉब में आपको बहुत सारे अपॉर्चुनिटी मिलेंगे, नेशनल लेवल में, इंटरनेशनल लेवल में, विद इन अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम आपको एक्सपोजर बहुत मिलेगा. एंड अनदर थिंग इज, आपको रेगुलेटरी एनवायरमेंट में आप एक अपर हैंड आपको रहेगा. जैसे आप आईआरडी की कोई मीटिंग में जाते हो, आप सेबी के मीटिंग में जाते हो, आप पीएफआरडी की कोई मीटिंग में जाते हो, सो यू विल बी रिकॉग्नाइज एज समवन एट ए अपर हैंड लेवल. सो आप अच्छे से तैयार कीजिए, इट्स अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म. आप अगर 22-25 के एज में आपको अगर मिल जाता है तो आप बहुत अच्छे से, आपको मैं गारंटी, मतलब नॉट गारंटी, मेरा सोचना ये है कि आप बहुत ऊपर जाओगे, ठीक है. मैं एट द एज ऑफ 29 मुझे ये मिला है, लेकिन फिर भी देर इज अ वास्ट अपॉर्चुनिटी फॉर मी. एंड मैंने ये जॉब के लिए, आरबीआई के लिए, मैंने मेरा जो स्टेट गवर्नमेंट का लुक्रेटिव जॉब है मैंने उसको छोड़ा. मेरे स्टेट गवर्नमेंट में मेरा वहां पे पूरी में पोस्टेड था, एंड पूरी इज नियर टू भुवनेश्वर एंड माई होम टाउन कटक, दैट इज हार्डली 100 किलोमीटर फ्रॉम माई होम टाउन. और पूरी में सब कुछ था नियर बाय, आपको मतलब बीचेस थे, आपको एंटरटेनमेंट के लिए बहुत कुछ था वहां पे. मेरा एक 3 BHK फ्लैट था पूरी में. मेरे को, जैसे सर ने स्टार्टिंग में बोला था, मेरे को एक माली था, मेरे को वो माली कम मेड कम कुक मेरा सारा काम करता था. मेरे क्वार्टर के पास मेरा एक 3 BHK तो क्वार्टर था, मेरे क्वार्टर के पास एक ड्राइवर का घर था, एक 4-wheeler मेरे पास कंटिन्यूअसली 24/7 मेरे पास प्रेजेंट था. बट स्टिल देर वॉज ए वैक्यूम इन माई लाइफ, स्टिल देर वॉज सम सॉर्ट ऑफ डिससेटिस्फेक्शन वॉज देयर, जो कि मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर कर नहीं सकता. लेकिन देर आर मेनी पीपल हु आर नॉट फुली सेटिस्फाइड इन देयर जॉब, जिनके लिए मैं बोलूंगा कि ए वेरी गुड अपॉर्चुनिटी, ए वेरी रिप्यूटेड जॉब विथ ए वेरी गुड, वेरी डिसेंट सैलरी विथ अ वेरी ब्रॉड प्लेटफॉर्म, वो है आरबीआई. आज के टाइम पे मुझे आप बोलोगे तो देर इज नो मैच इन इंडिया विथ रिस्पेक्ट टू जॉब्स विथ आरबीआई, ठीक है. एंड
मेरा ऐसा भी टाइम आया था लाइफ में, मैं बहुत डिप्रेस था, डिप्रेशन था, एंड आई एम फ्रॉम ए वेरी पुअर फैमिली. मैंने जब जॉब छोड़ा, मेरा क्लास वन गेस्टेड जॉब मैंने छोड़ा, उस टाइम पे मेरे पापा रिटायर्ड थे. आई वॉज फाइनेंशियली वेरी पुअर एट दैट टाइम. आई वॉज रनिंग आउट ऑफ मनी एंड सम ऑफ माई फ्रेंड्स हेल्प मी अ लॉट उस टाइम पे इमोशनली एंड फाइनेंशियली ऑल्सो. तो जब मेरा 2017 का आरबीआई नहीं हुआ तो मैं आई वॉज ब्रोक डाउन, आई वॉज ब्रोकन इन टू पीसेस एट दैट टाइम आई कैन से. सो उस टाइम पे इमोशनल सपोर्ट बहुत जरूरी है, जो कि मेरे जैसे बहुत कैंडिडेट्स के साथ होता होगा. तो मैं आपसे ये बोलना चाहूंगा, उस टाइम पे आप आपका जो भी है मन में आप शेयर कीजिए किसी के साथ, कोई भी नियर एंड डियर उसको शेयर कीजिए एंड उसको जल्दी जल्दी उसको मिटिगेट कीजिए, उसको इरेडिकेट कीजिए एंड आगे आप जाइए, री एनर्गाइज आपको कीजिए. जैसे सर ने बोला, एक्चुअली सर ने पूरा लिटरली वो लाइन को बोला कि आई स्टार्टेड राइजिंग फ्रॉम द एशेस, आई वॉज एट दैट लेवल. तो मैं पूरा बर्बाद होने पे था, लेकिन बाय गॉड्स ग्रेस आई हैड ए बेस्ट गिफ्ट एज माय फादर हु सपोर्टेड मी इन एवरी डिसीजन. सो आपके लाइफ में भी ऐसे होंगे बहुत लोग. दूसरा चीज ये है कि मेरे फैमिली जो कि रिलेटिव्स के ताने खा के भी वो लोग मेरे को मेरे डिसीजन को स्टिक करे थे. उन्होंने उनका भरोसा था कि मैं आगे जाऊंगा, आगे कुछ करूंगा. एंड टू फ्रेंड्स आई वॉन्ट टू नहीं, उससे पहले मैं और एक चीज बताऊंगा जो कि एक रियलिटी है इन इंडिया, इन मेनी प्लेसेस ऑफ इंडिया रियलिटी था, जैसे कि इंटरनेट कनेक्शन. मेरा जो होम टाउन है चौद्वार इन कटक डिस्ट्रिक्ट ऑफ ओडिशा, वहां पे आपको फास्ट इंटरनेट कनेक्शन का मतलब एक्सेसिबिलिटी क्या, अफोर्डेबिलिटी भी ठीक से नहीं था, आपको ज्यादा प्राइसेस देना पड़ता है उसके लिए. अब सोच सकते हो एक क्लास वन ग्रेजुएटेड ऑफिसर जॉब छोड़ने के बाद उसका इतना सेविंग्स नहीं था जितना कि वो ब्रॉडबैंड कनेक्शन लगा पाए, फास्ट इंटरनेट लगा पाए, जिसके साथ वो पढ़ पाए. एट दैट टर्निंग पॉइंट ऑफ माय लाइफ मैं मुकेश अंबानी जी का, रिलायंस जियो का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा. उनका जो रिवोल्यूशन है, टेक्निकल रिवोल्यूशन इन टेलीकम्युनिकेशन, उससे उसका एक एग्जाम्पल मैं हूँ और मेरे जैसे ऐसे बहुत लोग होंगे जिन्होंने कि रिलायंस जियो फ्री में दिया, इंटरनेट कनेक्शन फ्री में दिया, क्योंकि उस टाइम तक आपको कनेक्टिविटी वाज ए इशू. इसीलिए सब लोग दिल्ली भागते रहते थे, क्योंकि दिल्ली में एक दिल्ली के तरह बाकी शहरों में जहां पे इंटरनेट कनेक्टिविटी इज अवेलेबल एट ए चीपर प्राइस, लेकिन मेरे टाउन में वो नहीं था. तो ये जो स्टेप था मुकेश अंबानी जी का, मैं उनको बहुत बहुत तहे दिल से अभी तक मैं थ्रू आउट माई लाइफ आई बी इंडेप्टेड टू हिम, क्योंकि उसी टाइम पे मैं मुझको वो रिलायंस जो मिला, इट इज अ प्रैक्टिकल थिंग. इट माइट सीम टू बी ए सिली थिंग टू समवन एल्स, बट इट वॉज ए प्रैक्टिकल थिंग जिसको कि मैंने बहुत कम प्राइस में मुझे मिला, और फॉर दैट रीजन में अनुज जिंदल एंड अदर सोर्सेस आई कुड एक्सेस. एंड इसको आप देखिए, आपका लाइफ मतलब इस तरह के और भी एग्जाम्पल होंगे, उनका लाइफ स्टोरी आप देखिए, और क्या आपका लाइफ उससे भी बदतर है, क्या आप उससे भी ज्यादा स्ट्रगल में गए हो, सोचो. एंड उसी टाइम पे जब 2017 में मेरा जॉब नहीं हुआ, आई फेल्ट लाइक अटेम्प्टिंग सुइसाइड. आई शुड नॉट से दिस ऑन दिस प्लेटफॉर्म, बट मैं अभी थोड़ा इमोशनल हो चुका हूँ और मेरा मुंह से ये निकल गया. तो मैं बताना चाहता हूँ कि ऐसे फेजेस में बहुत लोग जाते हैं. अगर आपके फ्रेंड्स भी कोई ऐसे फेजेस में जाते हैं तो आप उनको सपोर्ट कीजिए. योर सपोर्ट इज नीडेड एमंग योर फ्रेंड्स, एमंग योर फैमिली, इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड इवन दे माइट हैव दैट पोटेंशियल टू रीच अगेन एट द अपेक्स पोजिशन. तो अभी तक मेरा इतना कहना था, एंड थैंक्स अ लॉट. आप इतने टाइम तक मेरा वीडियो देखा आपने, एंड मैं दो फ्रेंड्स का नाम लेना चाहूंगा, बिकॉज मैं बोलता हूँ सबको कि ए वन नाइट सक्सेस इज नॉट पॉसिबल. उससे पहले आप मुझे सक्सेसफुल होने के बाद देख रहे हो, लेकिन उसके पीछे का जो टाइम था वो कैसा था मुझे नहीं पता है. और उस टाइम में मेरे जो दोस्त लोग, जो कि मैं मेरे पेरेंट्स के साथ शेयर भी नहीं कर पाऊंगा, जो ऐसे तो 6-7 दोस्त थे, लेकिन दो दोस्त जिनके वजह से मैं आज यहाँ पे खड़ा हूँ, आई लिव्ड बिकॉज ऑफ देम. उन दोनों दोस्त को मैं यहाँ से इस प्लेटफॉर्म से जहाँ से सारे इंडिया देख रहे हैं मुझे, आई वॉन्ट टू थैंक देम. एक तो महेश कुमार जो कि अभी क्लर्क है इंडियन बैंक में, पोस्टेड इन कर्नाटका, बट आई वॉन्ट टू थैंक हिम, उसके वजह से मैं यहाँ पे खड़ा हूँ. और मेरा एक दोस्त निरुपमा कुंभार, वो भी क्लर्क है एक बैंक में, बट स्टिल उसके वजह से मैं आज यहाँ पे खड़ा हूँ. IRDA भी मैं पाया उन दोनों के वजह से, RBI भी मैं पाया उन दोनों के वजह से. सो नेवर फॉरगेट दोज पीपल हु वेयर देयर विथ यू व्हेन यू नीडेड देम द मोस्ट. थैंक यू लॉट.